कविता हल्दी घाटी। कविराज श्यामनारायण पांडे जी। वन डोली है यहीं यहीं पर, है समाधि सेनापति की। महातीर्थ की यही वेदिका, यही अमर रेखा स्मृति की। एक बार आलोकित कर हाँ, यहीं हुआ था सूर्य अस्त। चला यहीं से तिमिर हो गया अंधकारमय जग समस्त। आज यहीं इस सिद्ध पीठ पर फूल चढ़ाने आया हूँ। आज यहीं पावन समाधि पर दीप जलाने आया हूँ। आज इसी छतरी के भीतर सुख दुख गाने आया हूँ। सेनानी को चिर समाधि से आज जगाने आया हूँ। सुनता हूँ वह जगा हुआ था जौहर के बलिदानों से। सुनता हूँ वह जगा हुआ था बहनों के अपमानों से। सुनता हूँ स्त्री थी अंगड़ाई हरि के अत्याचारों से। सुनता हूँ वह गरज उठा था कड़ियों की झनकारों से। सजी हुई है मेरी सेना पर सेनापति सोता है। उसे जगाऊंगा विलंब अब महासमर में होता है। आज उसी के चरतामृत में व्यथा कहूंगा दीनों की। आज यहीं पर रुदन गीत में गाऊंगा बलहीनों की। आज उसी की अमर वीरता व्यक्त करूंगा गानों में। आज उसी के रण कौशल की कथा कहूंगा कानों में। पाठक तुम भी सुनो कहानी आंखों में पानी भरकर। होती है आरंभ कथा अब, बोलो मंगल कर शंकर। विहस रही थी प्रकृति हटाकर मुख से अपना घूंघट पट। बालक रवि को ले गोदी में धीरे से बदली कर बट। परियों सी उतरी रवि किरणें घुली मिली रज कण कण में। खिलने लगे कमल दिन करके स्वर्णिम करके चुम्बन। मलिया नील के मृदु झोंकों से उठी लहरिया सरसर में। रवि की मृदु सुनहरी किरणें लगी खेलने निर्झर में। फूलों की सांसों को लेकर लहर उठा मारुत वनवन। कुसुम पंखुरियों के आंगन में थिरक थिरक अलिके नर्तन। देखी रवि में रूप राशनि ओसों के लघु दर्पण में। रजत रश्मियां फैल गई गिरी अरावली के कणकण में। इसी समय मेवाड़ देश की कटारियां खनखना उठी। नागिन सी डस देने वाली तलवारें झंझना उठी। धारण कर केसरिया बाना हाथों में ले ले भाले। वीर महाराणा से ले खिल उठे बोल भोले भाले। विजयादशमी का वासर था उत्सव के बाजे बाजे। चले वीर आखेट खेलने उछल पड़े ताजे ताजे। राणा भी आखेट खेलने शक्ति सिंह के साथ चला। पीछे चारण वंश पुरोहित भाला उसके हाथ चला। भुजा फड़कने लगी वीर की अश्कुन जतलाने वाली। गिरी तुरंत तलवार हाथ से पावक बरसाने वाली। बतलाता था यही अमंगल बंधु बंधु का रण होगा। यही भयावह रण ब्राह्मण की हत्या का कारण होगा। अश्कुन की परवाह न की वह आज न रुकने वाला था। अहो हमारी स्वतंत्रता का झंडा झुकने वाला। घोर विपिन में पहुंच गए कातरता के बंधन तोड़े। हिंसक जीवों के पीछे अपने अपने घोड़े छोड़े। भीषण वार हुए जीवों पर तरह तरह के शोर हुए। मारे ललकारों के रव जंगल में चारों ओर हुए। चीता यह वह बाघ शेर वह शोर हुआ आखेट करो। छेको छेको हृदय रक्त ले निज भर छेको भेंट करो। लगा निशाना ठीक हृदय में रक्त पगा जाता है वह। चीते को जीते जी पकड़ो रीछ भगा जाता है वह। उड़े पखेरु भाग गए मृग भय से शशक सियार भगे। क्षण भर थमकर भगे मत्तगज हरिण हार के हार भगे। नरम हृदय कोमल वृक्षों ने डोंक रहे थे इधर उधर। एक प्रलय का रूप खड़ा था मेवाड़ जल गया जिधर। किसी कंदरा से निकला है झाड़ी में फंस गया कहीं। दौड़ रहा था दलदल में धस गया कहीं। लचकीली तलवार कहीं पर उलझ उलझ मुड़ जाती थी। टाप गिरी कठिन शिखा पर चिंगारी उड़ जाती थी। है के दिन दिन हुंकारों से भीषण धनु टंकारों से। कोलाहल मच गया भयंकर मेवाड़ी ललकारों से। एक केसरी सोता था वन के गिरिगह्वर के अंदर। रोओं की दुर्गंध हवा से फैल रही थी इधर उधर। सिर के केसर हिल उठते थे जब हवा झुरकती थी झुरझुर। फैली थी टांगे अवनी पर नासा बजती थी घुरघुर। निश्वासों के साथ लार थी गर्भ से चूती तरतर। खून सने तीखे दांतों से मौत कांपती थी थरथर। अंधकार की चादर ओढ़े निर्भय सोता था नाहर। मेवाड़ी जनमृग्या से कोलाहल होता था बाहर। कल कल से जग गया केसरी अलसाई आंखें खोली। झुंझलाया कुछ गुर्राया जब सुनी शिकारी की बोली। पर गुर्राता पुनः सो गया नाहर वह आजादी से।
तनिक न की परवाह किसी की रंजक डरा नवादी से। पर कोलाहल, किलकारों पर किलकारें, उसके कानों में पड़ती थी ललकारों पर ललकारें। सो न सका, उठ गया क्रोध से, अंगड़ा कर तन झाड़ दिया। हिलस उठा गिरी गव्वर जब नीचे मुक कर चिंगाड़ दिया। शिला फट उठी हिले तरु, टूटे व्योम वितान गिरे। सिंहनाद सुनकर भय से जन चित्तपट उत्तान गिरे। धीरे धीरे चला केसरी, आंखों में अंगार लिए, लगे घेरने राजपूत भाला बरछी तलवार लिए। वीर केसरी रुका नहीं उन छत्री राजकुमारों से, डरा न उनकी बिजली सी गिरने वाली तलवारों से। छका दिया कितने जन को, कितनों को लड़ना सिखा दिया। हमने भी अपनी माता का दूध पिया है दिखा दिया। चेत करो तुम राजपूत हो, राजपूत अब ठीक बनो। मौन मौन कह दिया सभी से, हम सा तुम निर्भीक बनो। हम भी सिंह, सिंह तुम भी हो, पाला भी है आन पड़ा। आओ हम तुम आज देख लें, हम दोनों में कौन बड़ा। घोड़ों की घुड़दौड़ रुकी, लोगों ने बंद शिकार किए। सख्त सिंह ने हिम्मत कर बरछे से उस पर वार किया। आह न की बिगड़ी न बात चंडी के भीषण वाहन की। कठिन तड़ित सा तड़प उठा, कुछ भाले की परवाह न की। काल सदृश राणा प्रताप झट तीखा शूल निराला ले, बड़ा सिंह की ओर झपट कर अपना भीषण भाला ले। ठहरो ठहरो कहा सिंह को, लक्ष्य बनाकर ललकारा। सख्त सिंह तुम हटो सिंह को, मैंने अब मारा। राजपूत अपमान न सहते, परंपरा की बान यही। हटो कहा राणा ने, पर उसकी छाती उत्तान रही। आगे बढ़कर कहा लक्ष्य को, मार नहीं सकते हो तुम। बोल उठा राणा प्रताप, ललकार नहीं सकते हो तुम। सख्त सिंह ने कहा बने हो शूल चलाने वाले तुम। पड़े नहीं हो सख्त सिंह सम, किसी वीर के पाले तुम। क्यों कहते हो हटो हटो, हूँ वीर नहीं रणधीर नहीं। क्या सीखा है कहीं चलाना, भाला बरछी तीर नहीं। बोला राणा क्या बकते हो, मैंने तो कुछ कहा नहीं। सख्त सिंह बकरे का यह आखेट तुम्हारा रहा नहीं। राजपूत कुल के कलंक धिक्कार तुम्हारी वाणी पर। बिना हेतु के झगड़ पड़े जो, वज्र गिरे उस प्राणी पर। राणा का सत्कार यही क्या, बंधु हृदय का प्यार यही। क्या भाई के साथ तुम्हारा है उत्तम व्यवहार यही। अब तक का अपराध क्षमा, आगे को काल निकाला यह। तेरा काम तमाम करेगा मेरा भीषण भाला यह। बात काट कर राणा की फिर सख्त सिंह यह बोल उठा मेवाड़ देश इस बार हलाहल घोल उठा। धार देखने को जिसने तलवार चला दी उंगली पर, उस अवसर पर सख्त सिंह वह खेल गया अपने जी पर। बार बार कहते हो तुम क्या अहंकार है भाले का, ध्यान नहीं है क्या कुछ भी मुझ भीषण रण मतवाले का। राजपूत हूँ मुझे चाहिए ऐसी कभी सलाह नहीं, तुष्ट रहो या रुष्ट रहो मुझको इसकी परवाह नहीं। रुक सकता है ए प्रताप मेरे उर का उद्गार नहीं, बिना युद्ध के अब कदापि है किसी तरह उद्धार नहीं। मुख सम्मुख ठहरा हूँ मैं, रणसागर में लहरा हूँ मैं। हो न युद्ध इस नम्र विनय पर, आज बना बहरा हूँ मैं। विष बखेर कर बेर किया राणा से ही क्या लाखों से, लगी बरसने चिंगारी राणा की लोहित आंखों से। क्रोध बढ़ा आदेश बढ़ा, वार न रुकने वाला था, कहीं नहीं पर यहीं हमारा मस्तक झुकने वाला था। तनकर राणा सख्त सिंह से बोला ठहरो ठहरो तुम, ए मेरे भीषण भाला भाई पर लहरो लहरो तुम। पीने का है यही समय, इच्छा भर शोणित पी लो तुम। बड़ो बड़ो अब वक्ष स्थल में, घुसकर विजय अभी लो तुम। सख्त सिंह आखेट तुम्हारा करने को तैयार हुआ, लो कर में करवाल बचो मेरा तुम पर अब वार हुआ। खड़े रहो भाले ने तन को लून किया अब लून किया, खेद महाराणा प्रताप ने आज तुम्हारा खून किया। देख भभक्ति आप क्रोध की, सख्त सिंह भी क्रुद्ध हुआ। हाँ कलंक की वेदी पर फिर उन दोनों का युद्ध हुआ। कूद पड़े वे अहंकार से भीषण रण की ज्वाला में, रणचंडी भी उठी रक्त पीने को भरकर प्याला में। होने लगे वार हरके से एक लिंग प्रतिकूल हुए, मौत बुलाने वाले उनके तीक्ष्ण अग्रसर शूल हुए। क्षण क्षण लगे पैतरा देने, बिगड़ गया रुख भालों का, रक्षक कौन बनेगा अब इन दोनों रण मतवालों का। दोनों का यह हाल देख वनदेवी थी उर्फाड़ रही, भाई भाई के विरोध से कांप उठी मेवाड़ मही। लोग दूर से देख रहे थे भय से उनके वारों को, किंतु रोकने की न पड़ी हिम्मत उन राजकुमारों को। दोनों की आंखों पर पर्दे पड़े मोह के काले थे, राजवंश के अभी अभी दो दीपक बुझने वाले थे। तब तक नारायण ने देखा लड़ते भाई भाई को,
रुको रुको कहता दौड़ा, कुछ सोचो मान बढ़ाई को। कहा डपट कर रुक जाओ, यह सिसोदिया कुल धर्म नहीं, भाई से भाई कारण यह कर्मवीर का कर्म नहीं। राजपूत कुल के कलंक अब लज्जा से तुम झुक जाओ, राजपूत कुल के कलंक अब लज्जा से तुम झुक जाओ। शक्ति सिंह तुम रुको रुको, राणा प्रताप तुम रुक जाओ। चतुर पुरोहित की बातों की दोनों ने परवाह न की, अहो पुरोहित ने भी निज प्राणों की रंचक चाह न की। उठा लिया विकराल छुरा, सीने में मारा ब्राह्मण ने, उन दोनों के बीच बहा दी शोणित धारा ब्राह्मण ने। वन का तन रंग दिया रुधिर से, दिखा दिया है त्याग यही, निस्वामी के प्राणों की रक्षा का है अनुराग यही। ब्राह्मण था वह ब्राह्मण था, हित राजवंश का सदा किया, निस्वामी का नमक हृदयकार रक्त बहाकर अदा किया। जीवन चपला चमक दमक कर अंतरिक्ष में लीन हुई, अहो पुरोहित की अनंत में जाकर ज्योति विलीन हुई। सुनकर ब्राह्मण की हत्या उत्साह सभी ने मंद किया, हाहाकार मचा सबने आखेट खेलना बंद किया। खून हो गया का जंगल में शोर हुआ, धन्य धन्य है धन्य पुरोहित यह रवचारों और हुआ। युगल बंधु के दृग अपने को लज्जा से पट डांप उठे, रक्त देखकर ब्राह्मण का सहसा वे दोनों कांप उठे। धर्मवीर राणा का तन तो भय से कंपित और हुआ, लगा सोचने अहो कलंकित वीर देश चित्तौड़ हुआ। बोल उठा राणा प्रताप, मेवाड़ देश को छोड़ो तुम, शक्ति सिंह तुम हटो हटो मुझसे अब नाता तोड़ो तुम। सिसोदिया कुल के कलंक हाँ जन्म तुम्हारा व्यर्थ हुआ, हाय तुम्हारे ही कारण यह पातक महा अनर्थ हुआ। सुनते ही यह मौन हो गया, घूंट घूंट विषपान किया, आज्ञा मानी यही सोचता दिल्ली को प्रस्थान किया। हाय निकाला गया आज दिन में मेरा बुरा जमाना है, भूख लगी है प्यास लगी है पानी का नहीं ठिकाना है। मैं सपूत हूँ राजपूत मुझको ही जरा यकीन नहीं, एक जगह सुख से बैठूं दो अंगुल मुझे जमीन नहीं। अकबर से मिल जाने पर हाँ राजपूती की शान कहाँ, जन्मभूमि पर रह जाएगा हाँ अब नाम निशान कहाँ। यह भी मन में सोच रहा था इसका बदला लूंगा मैं, क्रोध होता क्षण में आहुति मेवाड़ देश की दूंगा मैं। सिसोदिया में जन्म लिया यद्यपि यह है कर्तव्य नहीं, पर प्रताप अपराध कभी क्षंतव्य नहीं क्षंतव्य नहीं। शक्ति सिंह पहुंचा अकबर भी आकर मिला कलेजे से, लगा छेदने राणा का और कूटनीति के तेजे से। युगल बंधु रण देख क्रोध से लाल हो गया था सूरज, मानो उसे मनाने को अंबर पर चढ़ती थी भूरज। किया सुनहला काम प्रकृति ने, मकड़ी के मधुतारों पर छलक रही थी अंतिम किरणें राजपूत तलवारों पर। धीरे धीरे रंग जमा तमका सूरज की लाली पर, कौओं की बैठी पंचायत तरु की डाली डाली पर। चूम लिया शशि ने झुककर कोई के कोमल गालों को, देने लगा रजत हंसकर सागर सरिता नालों को। हिंसक जंतु निकले गह्वर से, घेर लिया गिरी झीलों को, इधर मलिन महलों में आया लाज सौंप कर भीलों को। वंश पुरोहित का प्रताप ने दाह कर्म करवा डाला, देकर धन ब्राह्मण कुल के खाली घर को भरवा डाला। जहाँ लाश थी ब्राह्मण की जिस जगह त्याग दिखलाया था, चबूतरा बन गया जहाँ प्राणों का पुष्प चढ़ाया था। गया बंध पर गया न गौरव अपनी कुल पर पाटी का, पर विरोध भी कारण है भीषण रण हल्दी घाटी का। मेवाड़ तुम्हारी आगे अब हाँ कैसी गति होगी, हाँ अब तेरी उन्नति में क्या पग पग पर यति होगी।